सेटअप पे आता हूँ एंड वो दिखाता हूँ नीचे बैठ के मतलब। वेलकम बैक एंड इवनिंग एंड वेलकम बैक का न्यू व्लॉग। सो आज का जो व्लॉग होने वाला, जो एपिसोड होने वाला है, सो मेरा एपिसोड होने वाला है माइक को लेके एंड जो आरकी को आ रही थी ना उसको लेके आ। अभी मैं वही चीज़ आप लोगों को बताने वाला हूँ, मैं कैसे कैसे मतलब करके क्या क्या लगा के बाहर का इको बंद करा हो, तो मैं वो दिखाने वाला हूँ। ज़्यादा उस पर नहीं जाऊँगा कि ऐसे करो, जितना मैंने करा है उतना ही बताऊँगा आप लोग को। बाकी आपको करना नहीं करना वो आप खुद से चेक कर सकते हो। तो सेटअप पे आता हूँ एंड वो दिखाता हूँ नीचे बैठ के, मतलब वो मत करना कि व्लॉग कर रहा है वीडियो बना रहा है वो भी नीचे बैठ के पीछे बैकग्राउंड में चल रहा है, ये सब चलता रहेगा, इसकी कोई दिक्कत नहीं। आते मुद्दे पे एंड दिखाता हूँ मैं आप लोग को जो मेरा सेटअप मैंने सब खोल के मतलब निकाल के रखा हुआ है आप लोग को दिखाने के लिए। तो सपोर्ट करना है, जिसको भी अच्छा लगेगा और जिसको समझ आएगा वो मुझे कमेंट में बता देना, किस किस को सही लगा तो किस चीज़ को सही नहीं लगा वो भी बता देना आगे जाके, मतलब फिर जब वीडियो बनाऊंगा ऐसी तो आप लोग को पता चल सके, और जो जो कमियाँ रहेंगी वो मुझे बता देना। तो चलो सीधा शुरू करते हैं सारा का सारा सेटअप। बाकी आते जा रहे हैं, आना जाना हो रहा है तो ये भी इग्नोर करना, ठीक है। चलो सेटअप पे मिलते हैं। सो गाइस ये हेलमेट है ना मेरा, ये आ गया माइक, और हमें जो चाहिए सामान ना, एक टेप चाहिए एंड ये चीज़ जो है ना फोम, ये वाली फोम, ये आप लोग को कहीं पे भी मिल जाएगी, मतलब कोई शॉपिंग वॉपिंग करेगा ना, कपड़े वपड़े मंगाएगा तो इसमें मिल जाएगी। एक ये वाली चाहिए और एक सॉफ्ट वाली चाहिए, मतलब ये वाली मोटी है ये वाली पतली है। सो मैंने मोटी वाली लगा के रखी थी, उससे थोड़ा सा वो हो रहा है, साउंड तो अच्छा है बट बाहर का नॉइस ना एकदम से दब जाता है एंड खुद की साउंड थोड़ा चिल्ला के बोलना पड़ता है कि गाइज मैं ये कर रहा हूँ वो कर रहा हूँ, तब जाके आती है। तभी मैं हल्का वाला यूज़ कर रहा हूँ, तो उसको यूज़ करके देखते हैं क्या होता है क्या नहीं होता। बाकी ये बोया का माइक है, ठीक है, आप लोग को पता है। बाकी तो अब वो करना है। बाकी मैंने कुशन वुशन सारे होली पे हेलमेट पहन के रखा था ना, वॉश करने के बाद मैंने अभी इंस्टॉल नहीं करा था, तो सारा मैं मतलब इस व्लॉग को बनाने के चक्कर में मतलब ये था कि मैं सब इस पे लगाता हूँ एंड फिर व्लॉग भी हो जाएगा और ये सारा का सारा काम भी हो जाएगा। तो अभी मैं आप लोग को सेटअप दिखाता हूँ, सेट करना जो सेटिंग मैंने करी है ना वो करता हूँ एंड फिर मिलते हैं आप लोग को। सेटिंग देखो एंड आप भी करो फिर, है ना। गाइस ये रहा माइक ना, और ये मोटे वाला ये पतले वाला है, तो मैं मोटे वाला नहीं यूज़ करूँगा, पतले वाला यूज़ करूँगा। बाकी आप लोगों को पता है ये चीज़ें कहाँ पे मिलेगी, जो ब्लॉगर रहते हैं ना यूज़ के लिए ये बेस्ट है, ठीक है। मेरा गला काम नहीं कर रहा क्योंकि पिछले 2 दिनों में ना हमने खूब सारी धमाल करके रखी हुई है। यहाँ पे मुंडन थे, मैं अनिल सब लोग आए हुए थे, तो आप लोगों ने चीख के बहुत बुरी हालत कर दी है। तो अभी व्लॉग बना रहा हूँ, वो भी बहुत ज़बरदस्ती बना रहा हूँ, गले में खराश तो इसको लगाता हूँ फटाफट से ना इसमें, और उसके बाद आप लोग को चलो लगाना सिखाता हूँ। बाकी बातें इसको लगाते करते, तो इसके लिए हमें ये चाहिए एंड टेप चाहिए और ये कैंची चाहिए, ठीक है। तो इसको ट्रायंगल में ऐसे करके लपेटना पड़ेगा ऐसे, और इसको ऐसे करके इसको बहुत मुश्किल से यार लपेटना पड़ता है। इसको जितना टाइट लपेटोगे ना उतना सही रहेगा। तो अभी ये वाली ब्लैक टेप, आपने टेप जब भी यूज़ करोगे तो ब्लैक टेप ही यूज़ करना, वो कौन सी टेप यूज़ करनी है ये आपके ऊपर डिपेंड है, बट आप लोग को मेरे हिसाब से सेलो टेप नहीं यूज़ करनी चाहिए, ये वाली टेप यूज़ करो आप लोग, तो आप लोग के लिए सही रहेगा। भाई साहब खुल गया ये, तो थोड़ा सा इसको ऐसे लगा देता हूँ ऐसे, और इसको ऐसे, इसको थोड़ा सा पहले हल्के हल्के से लपेटता हूँ, फिर मोटा से टाइट लपेटना पड़ेगा इसको ऐसे। बट ये खुल रहा है बहुत ज़्यादा, मैंने बहुत बड़ा पीस लिया ना, तो आप छोटा पीस लेना जिससे माइक आपका कवर हो जाएगा एक ही रैप में। एक बारी रैप करने मतलब ये कवर होना चाहिए। सो ये चीज़ भाई साहब काटना पड़ेगा थोड़ा सा, तो सीजर की ज़रूरत नहीं पड़ी अपने को, ऐसे काट देते हैं। तो ध्यान रहे कि ये जो जहाँ से निकला है ना वहाँ पे आप लोग को टेप लगानी है, छेद नहीं रहना चाहिए बस। ये लग गई टेप, इसको इतना टाइट टेप लगाना और ये वाली चीज़ रहने देनी है, इसको कवर नहीं करना। अगर इसको कवर करोगे ना तो आप लोग की प्रॉपरली साउंड जो रुक जाएगी, आप लोग की साउंड आएगी नहीं। तो ये चीज़ ध्यान में रखना, ये वाला पोर्शन रहने देना। बेशक से इसको थोड़ा और कवर कर लो, बट ये दिखना चाहिए, थोड़ा सा होना चाहिए, जिससे क्या होगा कि आप लोग की साउंड अच्छी आएगी और बाहर का इको नहीं आएगा, नॉइस नहीं आएगी। नहीं तो फिर आप लोग को बहुत लाउडली बात करनी पड़ेगी, चिल्ला के बोलना पड़ेगा गाइज गाइज गाइज, तब जाके सुनाई देगा।
तो अब ये चीज़ हो चुकी है। बाकी हम लोग जब माइक को कुशन में इंस्टॉल करेंगे ना तो इतना मतलब होना चाहिए कि इसके अंदर रहना चाहिए, इतना अंदर। ऐसे नहीं कि इधर लगा दिया आपने या इधर लगा दिया, ऐसे नहीं, इसके अंदर लगाना, जिससे क्या होगा थोड़ा बहुत अगर रह रहा होगा तो बाहर की हवा नॉइज जो भी रहेगी ना वो नहीं आएगी। ये कुशन जो है उसको थोड़ा बहुत रोक लेंगे। नहीं तो अगर आप ऐसा लगाओगे ना तो जितनी बाहर की नॉइज रहेगी वो सारा का सारा इसके अंदर आएगा। बट पहले से फिर भी फ़र्क पड़ जाएगा, पहले से कमी आएगी बट आएगी नॉइज। तो आप इसको ऐसे में लगाना, ठीक है। बाकी आप लोगों को पता है कुशन पे लगे पड़े हैं बटन स्टिच करने के लिए, तो आप लोग उस पे से आराम से इसको हेलमेट के अंदर इंस्टॉल करो। बाकी इतना हो चुका है। अभी मैं हेलमेट पे माइक को इंस्टॉल करता हूँ, फिर आप लोग को दिखाता हूँ मैंने इसको कैसे स्टिच करके रखा। तो आप लोग भी उसी हिसाब से कर लेना, या तो फिर आप चेक कर लेना, अपने जुगाड़ अपना लगा लेना अगर ऐसे आप लोग को साउंड नहीं आए। अगर साउंड आई होगी तो गाइस वीडियो को लाइक कर देना, एंड ये मेरा व्लॉग अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट भी कर देना। तो मैं इसको कुशन वुशन लगाता हूँ, फिर मैं मिलता हूँ आप लोगों को कुशन लगा के। तो गले में बहुत ज़्यादा खराश हो रही, तो मैं आप लोगों को ये नहीं बताऊंगा कि मैंने माइक में ये चीज़ लगाने के बाद साउंड चेक कराऊंगा, ऐसे नहीं करूँगा, क्योंकि बहुत से लोगों ने चेक कराई है, तो मुझे ज़रूरत नहीं चेक कराने की आप लोगों को। तो आप लोग मेरे ब्लॉग चेक कर सकते हो, जिसमें नॉइज़ बहुत ज़्यादा आ रही है मैं उसका लिंक डाल दूँगा, तो आप लोग उस वीडियो को चेक कर लेना। और इस चीज़ को लगाने के बाद जो मैंने ब्लॉग करे ना उसका भी एक लिंक डाल दूँगा, आप वो ब्लॉग भी चेक कर सकते हो। तो आप लोग को दोनों ब्लॉग देखने को मिल जाएंगे, तो जल्दी से जाओ, नीचे लिंक डाल दिया तो उधर जाके आप लोग चेक करो। तब तक मैं हेलमेट का ये चिपकाता हूँ, इसको चिपकाता हूँ, है ना। तो मैं इसको चिपका के मिलता हूँ। ये मैंने लगा दिया ना, ठीक है। तो ऐसे करके मतलब यहाँ पे ऐसे रखना है अपने को। मैंने स्टिच कर दिया था, अभी आप लोगों को दिखाने के लिए खुला रखा, तो इसको स्टिच करता हूँ एंड फिर मिलते हैं आप लोग के नेक्स्ट व्लॉग में। बाकी ना पहले इसको बंद कर लेते फिर बात करते हैं। सो गाइस पीछे का जो बैकग्राउंड आया ना, इससे कहाँ पे बैठ के व्लॉग बना रहा हूँ, घर पे बैठ के व्लॉग बना रहा हूँ, तो मैं नीचे बैठ के व्लॉग बना रहा हूँ, तो बैकग्राउंड ऐसे। तो इतना ज़्यादा मैं नहीं चलता कि टेबल पे बैठ के मतलब साइड पे बैठ के ब्लॉग बनाऊंगा, तो ऐसा कुछ है नहीं, सीधा जहाँ बैठ के मन करता है वहाँ पे ब्लॉग कर लेता हूँ। बाकी गला बहुत ज़्यादा ख़राब है मेरा, तो उसकी वजह से मैं जो है ज़्यादा लाउडली बात नहीं कर पा रहा। बाकी ब्लॉग मेरा पूरा हो चुका है, आप लोगों ने देख लिया, चेक कर लिया। तो आप लोग को अगर कोई भी ये चीज़ यूज़ करेगा तो मुझे कमेंट में बता देना। एंड यहाँ तक आए तो इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना, और जो लोग नए हैं जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं करके रखा वो चैनल सब्सक्राइब करो और सपोर्ट करो। बहुत ज़्यादा सपोर्ट की नीड है आप लोग की, तो सपोर्ट करो। एंड हेलमेट अपना रेडी हो चुका है। बाकी अगर फिर भी कुछ कमियाँ रह रही होंगी वो भी कमेंट में बता देना कि ये चीज़ ऐसी हो सकती थी, तो वो हम वैसे करेंगे। तो मिलते हैं आप लोग एक नए ब्लॉग में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, गुड नाइट।